हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में देख सकते हो हमारे पास एक बाइक आई हुई है। इसका जो प्रॉब्लम है दोस्तों, इसके चेन में बहुत सारा नॉइस आ रहा है। तो दोस्तों हमने इसका चेन सेटिंग भी कर लिया है और उसके चेन को ऑयलिंग भी कर लिया है और ग्रीसिंग भी इसको लगा चुके हैं। फिर भी जो है दोस्तों इस बाइक में बहुत ही नॉइस आ रहा है। अब हम इस बाइक को डबल स्टैंड पे लगा के इसका व्हील घुमा रहे हैं तो आपको आवाज़ नहीं सुनने में आ रही है दोस्तों। लेकिन जब हम इस बाइक को चलाते हैं या डबल सीट बैठाते हैं या 3 आदमी को इस बाइक पे बैठाते हैं तो दोस्तों जितने लोग बिठाएंगे, जितना लोड बिठाएंगे, उतना ज़्यादा नॉइस कर रहा है दोस्तों। तो इस टाइप का इसका प्रॉब्लम है। अगर आपके पास भी इस टाइप की प्रॉब्लम आए या आपकी बाइक इस टाइप से प्रॉब्लम करने लगेगी तो दोस्तों आपको क्या करना है, इसकी सारी जानकारी आज के इस वीडियो में आपको जानने के लिए मिलेगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको इसका चेन कवर खोल लेना है। तो दोस्तों हमने इसका चेन कवर, जैसे कि आपने देखा, इसका हमने चेन सेटिंग भी कर लिया है और इसको ऑयलिंग ग्रीसिंग भी कर दिया है। तो इसकी चेन भी देख सकते हो दोस्तों पूरी तरीके से टाइट है, कोई भी लूज की कनेक्शन वगैरह नहीं है, लूज वगैरह नहीं है। लेकिन दोस्तों आपको चेन कवर खोल के यहाँ पर चेक करना है दोस्तों, हमारे चेस्ट पॉकेट में प्ले कितना है वो देखना है। तो जैसे कि यहाँ पर दिखा रहा हूँ दोस्तों, जब मैं इसके व्हील को हिलाऊंगा तो देख सकते हो इसके व्हील में बहुत सारा प्ले दिख रहा है। देख सकते हो दोस्तों इसकी जो व्हील है बहुत ही हिल रही है। तो यहाँ से देखा तो देख सकते हो दोस्तों, यहाँ से बहुत ही ये जो व्हील है बहुत सारा इसमें प्ले आ चुका है। तो दोस्तों फाइनली इसकी चेन तो लूज है, चेन तो टाइट है, चेन का कोई भी दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले इसका व्हील खोलना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर आपके पास भी इस टाइप का प्रॉब्लम आए तो आप सबसे पहले इसका चेन कवर खोलिए। चेन कवर खोल के इस टाइप से, जैसे हमने इसका प्लेट चेक किया, इस टाइप से प्लेट चेक कीजिए। क्योंकि दोस्तों कई बाइकों में क्या होता है, कई दिनों से बाइक सर्विस न करने की वजह से हमारी जो बेरिंग होती है चेस्ट पकड़ के, उसको ग्रीसिंग वगैरह न करने की वजह से गज पकड़ के हमारी जो बेरिंग होती है वो पूरी तरीके से ख़राब हो जाती है। उसी वजह से दोस्तों जब हमारी बेरिंग जो है पूरी तरीके से ख़राब होने के बाद भी अगर आप नहीं चेंज करते हो तो दोस्तों उसके आगे जाके हमारी जो बाइक की जो बेरिंग होती है पूरी तरीके से कट जाती है, यानी कि टूट जाती है। तो दोस्तों इस बाइक में भी मुझे वही डाउट आ रहा है। तो सबसे पहले इसके ड्रम रबर दिखा दूँ तो ड्रम रबर भी पूरी तरीके से, इसके जो ड्रम रबर है पूरी तरीके से ख़राब हो चुके हैं, टूट चुके हैं। तो दोस्तों इसके अंदर हम जो है ड्रम रबर भी नए वाले इंस्टॉल कर देने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों इसके व्हील को निकाल दें। तो जैसे कि हम देख सकते हो दोस्तों, हम इसका व्हील निकाल रहे हैं तो यहाँ पर आपको एक 23 नंबर का जो नट है दिख रहा है दोस्तों, 23 नंबर का नट हम रिमूव कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों जब जब से हम इसको घुमा रहे हैं देख सकते हो हमारा नट बाहर की साइड में नहीं आ रहा है, यानी कि दोस्तों इसका जो एक्सल है जगह पर ही स्लिप है, यानी कि इसका नट जो है बाहर की साइड में नहीं आ रहा है। तो देख सकते हो दोस्तों मैंने आपके सामने इसको कितनी बार घुमाया है, फिर भी हमारा जो ये नट है बाहर निकलने का नाम नहीं ले रहा है। आपको मैं फिर से नज़दीक के दिखाने की कोशिश करूंगा। तो देख सकते हो दोस्तों जैसे मैं इसका जो हमारा पाना ये घुमा रहा हूँ तो दोस्तों इसके अंदर का जो एक्सल होता है, जो हैप एक्सल होता है, वो भी घूम रहा है इसके साथ, यानी कि हमारा जो नट है ये पूरी तरीके से नहीं निकल रहा है। तो हमने जुगाड़ के साथ लॉक पकड़ अंदर से एक्सल को लगा दिया है, उसी के साथ हमारा 23 नंबर का जो नट है इसको निकाल रहे हैं। तो अभी ये इजीली बाहर में निकल रहा है दोस्तों। तब तक वेट करेंगे जब तक हमारा ये जो नट है ये बाहर में निकल ना जाए, यानी कि पूरी तरीके से बाहर निकालने के बाद आपको पूरा इसका जो प्रॉब्लम है समझ में आएगा। और अगर आपके साथ भी इस टाइप का प्रॉब्लम आता है तो आप इजीली इसको शॉर्ट आउट कर सकते हो दोस्तों। तो फाइनली हम देख सकते हो दोस्तों इसका जो नट है हमने पूरी तरीके से निकाल लिया है और इसका एक्सल अभी भी इतना जाम है, जबकि मैं बड़े हथौड़ी से इसको ठोक रहा हूँ तो ये इजीली बाहर आना चाहिए, हाथ से बाहर आना चाहिए। लेकिन मैं बड़े हथौड़ी से ठोकने के बावजूद भी ये जो हमारा एक्सल है ये बाहर नहीं आ रहा है, यानी कि दोस्तों इसका जो एक्सल है पूरी तरीके से अंदर से गाला पड़ गया है और ये बाहर निकलने का नाम नहीं ले रहा है। तो इसके पोजीशन में लगा देता हूँ, लगा के हम जो है इसके ऊपर एक्सल रख के हथौड़ी से टैप करेंगे तो ये इजीली निकल जाएगा। तो इसको फाइनली हम निकाल देते हैं दोस्तों, इसको एक्सल लगा देते हैं। एक्सल लगा के इसके ऊपर एक बार टैप करने के बाद ये इजीली हमारा जो एक्सल है ये निकल जाएगा। अब आता है दोस्तों, देख सकते हो हमारा पूरी असेंबली निकल के गिर चुकी है। अब यहाँ पर है हमारा प्रॉब्लम, जो कि हमारे चेन का जो नॉइस आ रहा है वो चेन का नॉइस नहीं होता है, हमारे बेरिंग का नॉइस होता है। तो फाइनली देख सकते हो दोस्तों हमने यहाँ से इसका रबर वगैरह होता है और अलसिल वगैरह और एक बुश होता है, तो उनको दोनों को भी यहाँ से रिमूव कर दिया है। और यहाँ से हिला के दिखा दूँ तो देख सकते हो दोस्तों कितना सारा प्ले है, यानी कि दोस्तों मेरे हिसाब से इसकी बेरिंग जो है पूरी तरीके से कट चुके हैं। तो हम ऊपर से एक्सल के ऊपर टैप करेंगे, एक्सल को निकालेंगे, तब जाके हमें बेरिंग की हालत क्या है वो समझ में आएगी। तो इस टाइप से एक्सल रखेंगे, रख के इसके ऊपर टैप मारेंगे तो इजीली इसका जो बेरिंग है वो बाहर में निकल जाएगा। तो देख सकते हो दोस्तों हमारा एक्सल, यहाँ पे एक्सल नीचे गिर चुका है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो देख सकते हो हमारे बेरिंग के जो बॉल होते हैं वो पूरी तरीके से टूट चुके हैं, टूट के निकल चुका है। देख सकते हो दोस्तों ये सिर्फ हमारे बेरिंग का अंदर वाला हिस्सा है, जो ऊपर वाला कॉर्नर हिस्सा है देख सकते हो दोस्तों इसके अंदर, इसके चेन पॉकेट के अंदर यहाँ पर इसका कॉलर अटका हुआ है। अब इसको जुगाड़ के साथ हमको निकालना पड़ेगा, या तो वेल्डर के पास जाके निकाल लेना होगा। तो दोस्तों हमारा जो चेन में जो नॉइस आ रहा था, हम चेन सेटिंग करने के बाद ऑयलिंग करने के बावजूद भी आवाज आ रहा था, तो दोस्तों
हमारे चेन का कोई भी दिक्कत नहीं था, चेन तो अच्छे से टाइट हो चुकी थी, फिर भी आवाज आ रहा था। तो इस बेरिंग का प्रॉब्लम था, इसीलिए हमारे जो बेरिंग में बहुत ही नॉइस आ रहा था। तो दोस्तों छोटी सी जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें।